अगर ततैया आपके घर के अंदर छत्ता बना लेती है और धीरे धीरे ये छत्ता बड़ा होता है और इसमें ततैया की संख्या बढ़ती जाती है, तो ऐसे में आप ततैया के छत्ते को अपने घर से कैसे हटाएंगे। देखो, मधुमक्खी की तरह ततैये के छत्ते में शहद नहीं होता, लेकिन इनकी संख्या बहुत तेजी से बढ़ती है। इसीलिए जितना जल्दी हो सके ततैये के छत्ते को अपने घर से दूर हटा लें। कई विदेशों जैसे जर्मनी में अगर घर के अंदर छत्ता लग जाए तो उन लोगों को छत्ता हटाने के लिए फायर ब्रिगेड या मक्खी हटाने वाली टीम को बुलाना पड़ता है। पर इंडिया में यहाँ पर ततैया का छत्ता आपको खुद ही हटाना पड़ेगा, और इसे हटाने का सबसे आसान और सुरक्षित तरीका होता है कि आप कोई गोल सा बर्तन लेकर दूसरे हाथ में पतली सी शीट लेकर उसे ऊपर से कवर कर दें। ध्यान रहे कि इस पतली सी शीट से वो बर्तन पूरी तरह से कवर होना चाहिए, नहीं तो अब तू गया बेटा, अब तू गया, देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे।